गाइस छींके तो सब मारते हैं और इसे मारने में बहुत मज़ा आता है, बट ये आती क्यों है ये मैं आपको बताता हूँ। जब भी हमारे नोज़ के अंदर कोई फॉरेन पार्टिकल लाइक बैक्टीरिया, वायरस और डस्ट पार्टिकल्स जिसे हम धूल भी कहते हैं वो एंटर करती है, तो सबसे पहले नाक के अंदर जो हेयर्स होते हैं उसमें वो स्टक कर जाती है, जिसे हम फर्स्ट लाइन डिफेंस मैकेनिज्म बोलते हैं। ठीक है, अगर उसके बाद भी वो चीज़ें अंदर जाती हैं, ठीक है, तो हमारी बॉडी के अंदर एक इन्वॉलंटरी रिएक्शन होती है जिसे बॉडी कंट्रोल नहीं कर पाती, जिसे हम चीख बोलते हैं, चीखना बोलते हैं और स्नीजिंग बोलते हैं।